बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो आज आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी घिया तोरी की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मज़े के बनकर तैयार होती है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली है ये हाफ़ केजी मैंने घिया तोरी, जिसको मैंने छील के तो इस तरह क्यूब्स में कट कर लिया। आपने कभी भी इसको पानी में भिगो के नहीं रख देना कि काट के तो पानी में डाल के रख दे, फ़ौरन से पानी से धो के अच्छे से तो आपने इसको किसी छन्नी में डाल देना, क्योंकि ये फिर जब पानी अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती हैं तो फिर ये ऐसे पानी पानी सी अजीब सी होती है। ये वैसे ही इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती। जब भिगो के रखेंगे तो फिर तो इसका हशर ही हो जाएगा। तो कभी भी ये वाली गलती आप ना किया करें। और यहाँ पे इसका मसाला बनाने के लिए मैंने 2 बड़ी प्याज ले लिए, इसको इस तरह बारीक बारीक कट कर लिया है। 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको भी बारीक कट कर लिया है। आप चाहें तो पेस्ट भी डाल सकते हैं, मैंने फ्रेश टमाटर का इस्तेमाल किया है। 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट इस्तेमाल करूँगी। थोड़ा सा सब्ज़ धनिया और यहाँ पे 3-4 सब्ज़ मिर्ची जिनको मैंने कट कर लगा के रख लिया, ये भी जाएंगे इसके अंदर। और यहाँ पे कुछ स्पाइसेस हैं सिंपल से, कोई ज़्यादा ऐसे मसाले नहीं है। 1/2 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च है, 1 टीस्पून भर के धनिया पाउडर, 1 टीस्पून भर के ही जाएगा पिसा हुआ गरम मसाला, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी है, 1/2 टीस्पून डालूंगी हल्दी पाउडर और नमक थोड़ा सा डालूंगी टेस्ट के मुताबिक, क्योंकि जब मैंने लहसुन अदरक को पीसा था तो उसमें भी मैंने थोड़ा सा उसमें नमक डाल दिया था, क्योंकि इसको मैंने मशीन में नहीं पीसा, देखे दरदरा सा पीसा हुआ है ना, तो इसको मैंने लंगरी में कूटा था। तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं मज़ेदार सी रेसिपी को। यहाँ पे देखिए प्याज़ों को मैंने 2 मिनट अच्छे से फ्राई कर लिए। तो बस अब इसका कच्चापन ख़त्म हो गया, इससे ज़्यादा नहीं पकाना। तो 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और थोड़ी सी इसकी भी बुनाई कर लेते हैं, ताकि इसका जो कच्चा फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाए। चलें जी, यहाँ पे जब लहसुन अदरक की बुनाई हो जाए, अच्छी सी खुशबू आने लगे, तो इस स्टेज पे हमने टमाटर ऐड कर देने, क्योंकि हमने कट करके रखे हुए थे। टमाटर डालेंगे और साथ में ही जो स्पाइसेस आपको बताएंगे ये सारे ऐड कर देंगे। टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, मसाले की भी अच्छे से बुनाई हो जाएगी। अब 2 से 3 मिनट अच्छे से मसाले की हमने बुनाई कर लेनी है, जिसमें टमाटर भी हमारे अच्छे से गल जाएं और मसाले भी भुन जाएं। देखिए माशाल्लाह से अच्छे से मसाले की बुनाई हो चुकी है, ऑयल सेपरेट हो चुका है और टमाटर भी जो हैं अच्छे से गल चुके हैं। उनको आहिस्ता आहिस्ता चम्मच के साथ मैश कर लेंगे और बड़ी मज़े की मसाले की आ रही है खुशबू। तो अब हम डाल देंगे इसके अंदर घिया तोरी, जो कि हमने काट के रखी हुई है, और इसकी अच्छे से बुनाई कर लेनी है इसमें। और पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसको मैं ढक के रख दूँगी और ये दम में पकेंगी, ठीक है। मसाले में आपको चाहिए हो तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, लेकिन जब हम सब्ज़ी इसके अंदर डाल देंगे तो उसके बाद हमने पानी का इस्तेमाल नहीं करना। तो इसी के साथ मैं इसको भून भी लूँगी। साथ ही सब्ज़ मिर्चें जो काट के रखी ना, वो भी साथ ही डाल देते हैं। कुछ हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे, ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। सब्ज़ मिर्चों का भी, ताज़ा सब्ज़ मिर्चों का अच्छे से बुनाई करते हैं 3 से 4 मिनट के लिए। देखिए माशाल्लाह से अच्छे से हमने सब्ज़ी को भून लिया है 3 से 4 मिनट। तो इसको अब मैं ढक के रख दूँगी बिल्कुल लो फ्लेम पे पकने के लिए। तो तकरीबन 7 से 8 मिनट में ये बड़ी ज़बरदस्त सी झटपट बनने वाली रेसिपी और ये तैयार हो जाएगी। और इसमें राज की बात यही है कि आप इसमें पानी नहीं इस्तेमाल करेंगे, हम इसको दम में पकाएंगे और फिर आप इसका जायका चेक कीजिएगा कि ये कितनी डिलीशियस बनकर तैयार होती है। ये ऐसी सब्ज़ी है कि ये घर के हर फर्द को पसंद होगी, कोई भी ऐसा नहीं होगा कि जिसको ये घिया तोरी नहीं पसंद। इसको अब मैं ढक के रख देती हूँ तकरीबन 7 से 8 मिनट के लिए, और उसके बाद मिलते हैं। यहाँ पे 5 मिनट हो चुके हैं और आप देखें ज़रा कितना ज़्यादा इस सब्ज़ी ने पानी छोड़ दिया, तोरियों ने। बिल्कुल भी मैंने 1 ड्रॉप भी इसके अंदर पानी का नहीं डाला था, तो ये अच्छे से गल भी चुकी हैं। तो अब क्या करेंगे कि हमने आँच को कर देना है तेज़ और अच्छे से इस सब्ज़ी की कर लेनी है भुनाई। देखिए माशाल्लाह से, इसी वजह से यही मैं कह रही थी कि पानी नहीं डालना, यही वजह थी पानी ना डालने की, कि ये खुद इतना ज़्यादा पानी छोड़ देती हैं। जब हम इनको दम पे रख देते हैं ना, तो ये उसमें जब पकती हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होती है। वैसे तो ये बनती है मज़े की है, लेकिन जब इस तरीके से बनाएंगे ना, बग़ैर पानी का इस्तेमाल किए, तो ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी इंशाअल्लाह ताला। और इसको अब हम भून लेते हैं सब्ज़ी को, 2 से 3 मिनट लगेंगे, पानी खुश्क हो जाएगा और जब हल्का हल्का सा ऑयल सेपरेट होने लगेगा तो फिर मिलते हैं। देखिए माशाल्लाह से घिया तोरी की अच्छी से बुनाई कर ली है मैंने, ऑयल सेपरेट होना शुरू हो चुका है। अब इस स्टेज पे थोड़ा सा सब्ज़ धनिया डाल देते हैं, इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और फिर इसको डिश आउट करके आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं। देखिए जी माशाल्लाह से घिया तोरी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। इसको मैंने डिश आउट कर लिया और ये रही इसकी फ़ाइनल लुक। बहुत ही मज़े की बनी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक दफ़ा मेरे तरीके से और फिर अपना फ़ीडबैक दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।
और साथ में जो बेल आइकॉन है उसको लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम मेरी न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँचता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। जल्दी से जाएं, बनाएं और अपने घर वालों को बनाकर खिलाएं। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।